I strongly object, Your Honor. Neither my country is poor, nor is it illiterate. जब तुम्हारे बाप दादा बोलना नहीं जानते थे, यहाँ का बच्चा बच्चा रामायण गीता का पाठ पढ़ता था। सोने की चिड़िया था हमारा देश, वो सोना जिसकी चमक तुम्हें इंग्लैंड से यहाँ तक खींच लाई। यही लूटे आए थे ना ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम पर, भूल गए? व्यापारी के भेष में लुटेरे हो तुम लोग। तुम क्या आइला? हमको गरीब कहते हो तुम लोग? तुमको शर्म नहीं आती? तुम्हारी रानी तक अपने ताज में हमारे यहाँ से लुटा हुआ हीरा पहन के बैठी है। कोई नहीं हीरा चोर। क्या ऑर्डर लगा रखा है? एक की बजाय 3 जज बैठे हैं तो इसका मतलब ये हम डर जाएंगे? 3 की जगह 300 बिठा दो तो भी हम नहीं डरेंगे। सच बोल के रहेंगे और तुम्हें सुनना पड़ेगा। क्या ब्रिटिश लगा रखी है? किस बात का घमंड है तुम्हें? खाने में हाथ की जगह छुरी कांटे का इस्तेमाल करते हो, इस बात का? या धोने में पानी की जगह कागज का इस्तेमाल करते हो, इस बात का?